तो आज हम बात करेंगे कि हाइकिंग एंड ट्रैकिंग के लिए बेस्ट शर्ट कौन से होते हैं आपके लिए। जैसे कि ये शर्ट आप देख सकते हैं, यहाँ पे दो फ्रंट पॉकेट्स हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने बिलोंगिंग्स रख सकते हैं। साथ ही में ये जो शर्ट है बैक साइड से वेंटिलेटेड है। आपको डिकैथलॉन में भी मिल जाएगा, नॉर्थ फेस में भी मिल जाएगा। तो वेंटिलेशन का ये फ़ायदा है कि अगर आप डेजर्ट सफारी ये सब में जा रहे हैं तो हवा पास होगा, आपका पीठ में ना स्टिकीनेस नहीं होगा। उसके अलावा ये जो मटेरियल है ये पॉलिस्टर का है, तो इससे क्या फ़ायदा होता है कि जल्दी सूख जाता है। जो भी पानी इसमें गिरेगा जल्दी से विक अवे हो जाएगा। उसके अलावा पॉलिस्टर का एक और फ़ायदा है कि ये यूवी प्रोटेक्शन देता है आपको। अगर आप कड़ी धूप में भी अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं, कहीं पे हाइकिंग ट्रैकिंग कर रहे हैं, डेजर्ट सफारी कर रहे हैं, तो आपका जो स्किन बर्न है वो नहीं होगा। समझ गए आप?